अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं मज़ेदार सा मैंगो मिल्क शेक। और इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए वो ये हैं। दूध मैंने लिया है 1 कप, बादाम चाहिए हमें 3 अदद क्रश किए हुए, 2 खाने का चम्मच मैंने लिया है फ्रेश क्रीम का, 3 अदद हमें चाहिए आइस क्यूब्स, मैंगो चाहिए हमें 1 कप पल्प इसका। और ये गार्निश के लिए मैंने मैंगो छोटे टुकड़ों में काट लिया था। ये चाहिए हमें 1 से 2 खाने का चम्मच। चीनी चाहिए हमें 3 खाने का चम्मच। चीनी आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम और ज़्यादा कर सकते हैं। सबसे पहले हम ब्लेंडर लेंगे और इसमें ये दूध डाल देंगे और साथ ही हम इसके चीनी भी डाल देंगे और इसको ब्लेंड कर लेंगे चीनी के साथ। चीनी और दूध ब्लेंड हो चुका है। अब हम इसमें ये मैंगो डाल देंगे और इसके साथ ही हम इस क्रीम डाल देंगे और इसको हम ब्लेंड कर लेंगे थोड़ी देर के लिए। अब हम इसमें ये आइस क्यूब्स डाल देंगे और इसको ब्लेंड करेंगे। मिल्क शेक हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। अब हम इसमें थोड़े से ये जो बादाम लिए थे वो ऐड कर देंगे और इनको मिक्स कर लेंगे। ये देखिए कितना थिक बना है। अब हम इसको ग्लास में निकाल लेंगे। अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी ये क्रीम ऐसे डाल देंगे, बिल्कुल थोड़ी सी, और इसके ऊपर थोड़े से ये बादाम छिड़क देंगे इस तरह करके हम। और थोड़े से ये मैंगो के पीसेस लेंगे, इसको इस तरह रख देंगे। हमारा मज़ेदार सा मैंगो मिल्क शेक तैयार है। टेस्टी और थिक बना है। आप भी इसे ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।